हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे किसी भी एक MP3 सॉन्ग को कट करके रिंगटोन बना सकते हैं और आप अपने फ़ोन में उसे सेट कर सकते हैं। मुझे बहुत मेरे दोस्त लोग पूछ रहे थे कि रिंगटोन सेट करना है, एक रिंगटोन बनाना है, तो मैंने कहा चलिए इसका एक वीडियो ही बना लेते हैं। तो बहुत सिंपल है। सबसे पहले आपको एक प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पे हमें सर्च करना है MP3 कटर। आप देख सकते हैं ये वाला जो ऐप है इसे हमें इंस्टॉल करना है। कुछ इस तरह का ऐप है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो हमें इंस्टॉल पे क्लिक करना है और एक्सेप्ट पे क्लिक करना है एज यूजुअल। तो ये इंस्टॉल हो चुकी है डाउनलोड होकर। तो हम यहाँ पे इसे ओपन करेंगे। यहाँ पे आपके सामने 3 ऑप्शन है, कट अ सॉन्ग, म्यूजिक, रिकॉर्ड एंड एडिट एंड सेव रिंगटोन। तो हमें पहले एक सॉन्ग का हम रिंगटोन बनाने वाले हैं। तो हम यहाँ पे जाएंगे और हम एक सॉन्ग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। कौन सा ले लीजिए, हम एनिमल ये सॉन्ग ले लेंगे। इसका जो हम ट्रांस है उस ट्रांस को हम रिंगटोन बनाने वाले हैं फॉर एग्जांपल। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये बीट्स दिखा रहा है, जो ज़्यादा बीट्स है मतलब वहाँ पे कुछ हाई टोन वाली म्यूज़िक रह सकती है। यहाँ पे हम चेक करेंगे। और जो ये येलो लाइन आप देख सकते हैं जो मूव हो रही है वो लाइव प्लेइंग, वो बता रही है कि ये पार्ट जो प्ले हो रहा है। हाँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ से, जी नहीं ये जूम नहीं होता, यहाँ से हम यहाँ पे इतना सिलेक्ट करेंगे क्योंकि जो ट्रांस है वो यहाँ से चालू होने वाला है। तो एक बार प्ले करके देखेगा। जी हाँ, परफेक्टली अलाइन हो गया है। ठीक है, तो हम यहाँ तक लेने वाले हैं। इससे यहाँ पे लाएंगे ठीक तरह से। आप देख सकते हैं हमने जो है बीच जो जहाँ पे एंड होता है वहाँ पे हमने इसे अलाइन कर लिया है। तो समझो हमें इतना पार्ट का जो है रिंगटोन चाहिए। तो अब हम यहाँ पे जो सेव का बटन है उस पर क्लिक करेंगे। इधर टाइप आएगा, आप इसे रिंगटोन ही कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे आप नाम सिलेक्ट कर सकते हैं जैसा आप चाहे। तो हम यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करेंगे। सेव हो चुका है। अगर आप यहाँ पे मेक डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट ही जो आपका फ़ोन की रिंगटोन है वो डायरेक्टली डिफ़ॉल्टली सेट कर देगी। और क्लोज़ पे तो अपना नॉर्मल ये जो पॉपअप है वो क्लोज़ हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेक डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। तो लीजिए ये जो रिंगटोन है डिफ़ॉल्टली सेट हो चुकी है। तो अभी मैं मेरे फ़ोन पे एक कॉल करके आपको दिखाऊंगा। कॉल करता हूँ। हाँ, तो आप देख सकते जो हमने रिंगटोन बनाकर मेक डिफ़ॉल्ट पे क्लिक किया था वो यहाँ पे डायरेक्टली से हो चुकी है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से ज़रा भी मदद हुई हो या आपको कुछ जानने मिला हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, कुछ भी कीजिए, लेकिन कुछ तो कीजिए। मतलब मेरे चैनल को ग्रो होने को आपके तरफ से थोड़ी सी मदद मिल पाएगी। मैं अभी चैनल स्टार्ट किया हूँ, थोड़े सब्सक्राइबर बन भी चुके हैं, लेकिन और सब्सक्राइबर की ज़रूरत मुझे अभी है।
तो चलिए दोस्तों, अगले वीडियो में हम मिलेंगे। फॉर नाउ बाय बाय।